व्हाट्सअप यूट्यूब, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे विजय हंसुरा। और आज वापस से एक इशू आया हुआ है जिसके बारे में मैं बात करने वाला हूँ। मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में ट्राई करूँगा ये चीज़ बताने के लिए, बिकॉज ये मॉडल इंटरनेशनल मॉडल है। तो जो मुझे इशू रिसेंटली आया था, मैं एक राइड पे गया था जहाँ पे आते समय मुझे अलग सा हमिंग साउंड आया था। ओके, तो जब भी आप हेलमेट पहनते हो वो लिटरली वो हमिंग साउंड आपके कानों में गूंजता है। तो हमको पता नहीं था तभी, और हम लोगों ने फिर सर्विस सेंटर में दूसरे दिन दिखाया तो धीरे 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 पता चला कि जब हम लोग इग्निशन ऑन करते हैं तब टैंक का जो फ्यूल पंप आता है वो आवाज कर रहा था। एंड उसके बाद धीरे धीरे एक एक दो दो दिन के बाद वो बढ़ने लगा। और मैं शायद हो सके तो अभी दिखाऊंगा आपको, यहाँ पे आइए, अगर बाजू में आओ। अभी ये जो आवाज़ है अभी जो आ रही थी, अब पता नहीं कभी कभार ठंडी हो गई है, जो भी है थोड़ा बहुत अच्छा है, लेकिन बहुत गंदी तरीके से ज़ोर से आवाज़ आती थी। तो मैं कई बार कर चुका हूँ, लेकिन अब थोड़ी सी ठीक सी आ रही है। बट हम लोगों ने कंपैरिजन किया था एक अच्छी इंटरसेप्टर और मेरी वाली इंटरसेप्टर पे। इस वाले पे पर्टिकुलरली बहुत ही गंदी तरीके से आवाज़ आ रही थी। तो फाइनल सोल्यूशन यही था कि इन्होंने फ्यूल पंप मंगाया है और मैं उधर ही जा रहा हूँ सर्विस सेंटर ये फिक्स करने के लिए। तो हम लोग बदली करवा देंगे, क्योंकि मुझे रिस्क नहीं लेना है कि बीच रास्ते में कहीं जहाँ पे राइड पे जाऊँ और आधे टाइम में पेट्रोल गया नहीं गया। ओके, तो ये सिचुएशन है। तो मैं वहाँ जाके रिप्लेस करूँगा। अगर आप लोगों को हमिंग साउंड आ रही है तो बाकी कुछ नहीं कीजिए, पहले फ्यूल पंप चेक कीजिए, एक दो दिन रुकिए। बिकॉज जिस दिन मुझे आवाज़ आई थी शायद 200-300 किलोमीटर में चला चुका था तब तक आने तक। एंड उसके दूसरे तीसरे दिन मुझे पर्टिकुलरली आवाज़ आने लगी टैंक में से। ओके, तब मुझे पता चला कि फ्यूल पंप के इधर इशारा कर रहा है। और इनिशियली हमको नहीं पता चला था, हम जब सर्विस सेंटर गए थे तो हम लोग सोच रहे थे कि शायद कोई प्राइमरी गेयर या कुछ होगा जिसका आवाज़ होगा। तो अब मैं यही चीज़ इंग्लिश में बताऊंगा। सो गाइस, लेट मी एक्सप्लेन द इश्यू इन इंग्लिश। सो एज यू कैन सी, दिस इज माय इंटरसेप्टर 650. I came from a 300-400 kilometer ride, and I realized I had a humming sound, okay, somewhere from the front side, because when I wear the helmet, I was getting that constant humming sound. It wasn't increasing when I used to throttle, so I knew it was something which is constant at a constant speed. Then after I visited the service center, uh, later on we figured it out that basically it was the tank fuel pump, okay, that was creating that weird noise. Then after 2 days, I realized when I switched on the ignition, it used to give me a very loud pumping, priming of the petrol. When you switch on the ignition, the priming of the petrol happens. And that was happening very loud. So right now, as of now, today, it's not happening. But we decided, we have already ordered the fuel pump. Now, it did take some time. It took almost a week or so to get me the fuel pump. Almost 7 days, but yeah, at the end of the day the issue is going to get resolved, and I didn't wanted any risk that I go to any long rides and I realize that the fuel pump is not working anymore. So if you have a humming sound on your Interceptor 650 which is constant, do not look at the engine side. कैसे हो भाई लोग, मैं वापस आ गया हूँ सर्विस सेंटर से और उन्होंने फ्यूल पंप चेंज कर दिया। एंड अगर आप अभी मैं चालू करता हूँ तो आप देखिए ज़रा भी आवाज़ नहीं आएगा, एकदम साइलेंट। अगर आप अभी देखोगे तो ज़रा भी आवाज़ नहीं आएगी। देखिए, पहले बहुत ही आवाज़ आ रही थी। तो अगर आपको और एक चीज़, जब ये फ्यूल पंप चेंज किया उसके बाद पावर डिलीवरी बाइक की चेंज हो चुकी है। तो आई सजेस्ट, अगर आपको इश्यूज़ कोई फेस हो रहे हैं तो एक बार फ्यूल पंप चेंज कीजिए। 5300 का आता है वो सर्विस सेंटर में। बिकॉज मेरा आवाज़ आ रहा था, इश्यूज़ आ रहा था, इसके लिए वो वारंटी में चेंज हो गया। लेकिन अगर आप ख़रीदने जाओगे, अगर आउट ऑफ वारंटी है तो 5400 का है। तो यही चीज़ मैं इंग्लिश में भी बता देता हूँ। So guys, I'm back from the service center and eventually we replaced the fuel pump. And after replacing the fuel pump, my power delivery of the bike has also changed and I do not see any sound. Let me show you once again. It's very silent. Earlier it was like
very loud noise of the pump, as if the pump was not working. So that is the difference I felt. The pump in India costs you 5,400 rupees for the BS6 model, and I think for the BS3 model it's very expensive, around 10-12 grands. And yeah, in case if you're facing the issue, I suggest you, if you are getting the humming sound, I suggest you first check out the fuel tank. Okay, so thank you very much once again for watching my video. If you do like, please subscribe to my channel and check out this beauty. So thank you very much once again. Have a nice day, guys. Take care. Bye bye. See ya.